हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू मसाला बॉक्स। आज A to Z सीरीज में हम मसाला बॉक्स की एक्सक्लूसिव डिश इडली टिक्का पॉपकॉर्न लेकर आए हैं। इस स्टार्टर कम स्नैक्स को आप अपनी फेवरेट चटनी के साथ ले सकते हैं। हम इसे मिंट मेयोनीज डिप के साथ पेश करेंगे। आइए जानते हैं इसे बनाने का आसान तरीका।
दोस्तों, अगली बार आप इडली बनाएं तो इस डिश को जरूर ट्राई करें। आपको मसाला बॉक्स की ये डिश कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। हमारे कुछ व्यूअर्स की डिमांड पर मसाला बॉक्स की अगली डिश ऐसी है जिससे इंडियंस सीधे कनेक्ट करते हैं और ये डिश करीब आधे हिंदुस्तान में खाई और खिलाई जाती है, लेकिन इसे घर में कम ही लोग बनाते हैं। हम आपको इसे घर में बनाने का आसान और झटपट तरीका बताएंगे। तब तक आप अपनी सेहत का ख्याल रखिए। हम आपसे अगले हफ्ते मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।